السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين آئیے سب سے پہلے آقائے ناندار مدنی تاجدار روحی فدا جناب احمد مجتبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ بے کس پناہ میں ہدیے درود نچھاور کریں اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد معد الجود والکرم وآلہ الکرام وابنہ الکریم واصحابہ وبارک وسلم صلاة وسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیک وسلم ہفتہ واری جماعت رضائے مصطفیٰ کی یہ دینی نشست جس میں درس تمہید ایمان کے ساتھ آج یہ تیسری نشست ہے جس میں ہم اور آپ حاضر ہیں حضور سیدی اعلیٰ حضرت ارشاد فرماتے ہیں کہ للہ اپنے حال پر رحم کرو اپنے رب کی بات سنو دیکھو وہ کیوں کر تمہیں اپنی رحمت کی طرف بلاتا ہے وہ کس طرح اپنی رحمت کی طرف بلاتا ہے دیکھو تمہارا رب عز و جل فرماتا ہے لا تجد قوما یؤمنون باللہ والیوم الآخر یوادون من حاد اللہ ورسولہ ولو کانوا آباءہم او ابناءہم او اخوانہم او عشیرتہم اولئک کتب فی قلوبہم الایمان وایدہم بروح منہ وَيُدْخِلُهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا رَضِيَ اللَّهُ عَنْهُمْ وَرَضُوا عَنْهُ أُولَئِكَ حِزْبُ اللَّهِ أَلَا إِنَّ حِزْبَ اللَّهِ هُمُ الْمُفْلِحُونَ جس کا ترجمہ ہے کہ تو نہ پائے گا انہیں جو ایمان لاتے ہیں اللہ اور قیامت پر کہ ان کے دل میں ان کی محبت آنے پائے جنہوں نے خدا اور رسول سے مخالفت کی چاہے وہ ان کے باپ یا بیٹے یا بھائی یا عزیز ہی کیوں نہ ہو یہ ہیں وہ لوگ جن کے دلوں میں اللہ نے ایمان نقش کر دیا اور اپنی طرف کی روح سے ان کی مدد فرمائی اپنی طرف کی روح روح سے مراد حضرت سیدنا جبریل علیہ السلام کہ اپنی طرف کی روح سے ان کی مدد فرمائی اور انہیں باغوں میں لے جائے گا جن کے نیچے نہریں بہ رہی ہیں ہمیشہ رہیں گے ان میں اللہ ہمیشہ ان میں رہیں گے اللہ ان سے راضی اور وہ اللہ سے راضی یہی لوگ اللہ والے ہیں اللہ والے ہی مراد کو پہنچے یہ ہے اس آیت کریمہ کا ترجمہ آگے ارشاد فرماتے ہیں کہ اس آیت کریمہ میں صاف فرما دیا کہ جو اللہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جناب میں گستاخی کرے جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کرے مسلمان اس سے دوستی نہ کرے
ये आयत करीमा में साफ सरीह तौर पर फरमा दिया आला हजरत फरमा रहे कि ये जो आयत करीमा अभी तिलावत की गई इसमें अल्लाह तबारक व तआला ने साफ फरमा दिया कि जो अल्लाह या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी करे तो मुसलमान उससे दोस्ती न करेगा। जिसका सरीह ये मफाद हुआ कि यानी वाजह तौर पर जिससे ये पता चला कि जो उससे दोस्ती करे वो मुसलमान ना होगा। जो दिली दोस्ती करे हुजूर के गुस्ताख से जो दिली दोस्ती करे तो फिर वो मुसलमान नहीं रहेगा, काफिर हो जाएगा। कितना सख्त हुक्म है कि अगर कोई इनसे दोस्ती भी करे, गुस्ताखी करना तो अलग बात है, जो कोई गुस्ताखी करे तो वो तो काफिर ही है, मुर्तद है। उस गुस्ताख से जो दोस्ती करे तो आला हजरत फरमाते हैं वो मुसलमान ना होगा। फिर इस हुक्म का कतअन आम होना बितसरीह इरशाद फरमाया, यानी इस हुक्म को कि मुसलमान कभी गुस्ताख से दिली दोस्ती ना करेगा यकीनी तौर पर सबके लिए एक जैसा होना, ये वजाहत से इरशाद फरमा दिया कि गुस्ताख चाहे कोई भी हो, कोई भी हो। तो फरमाते हैं आला हजरत फिर उस इस हुक्म का कतअन आम होना, आम का मतलब यानी अब इसमें वो गुस्ताखी करने वाला कोई भी हो आम है। ये नहीं कि फला अगर गुस्ताखी करे तो ठीक है जाने दो, बाप अगर गुस्ताखी करे तो जाने दो, रिश्तेदार गुस्ताखी करे तो जाने दो, नहीं नहीं, बल्कि आला हजरत फरमाते हैं इस हुक्म का कतअन आम होना बितसरीह इरशाद फरमाया। सराहत के साथ अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमा दिया कि बाप बेटे भाई अजीज सबको गिनाया। इस आयत करीमा में सबको गिना दिया गया क्योंकि यही करीबी लोग हैं, ये सबसे ज्यादा दुनियावी तौर पर रिश्ते में करीब हैं। तो अल्लाह तबारक व तआला ने उन लोगों का जिक्र फरमा दिया, खास तौर से इनका भी जिक्र कर दिया जो बहुत करीबी हैं, उनको शुमार कर दिया अल्लाह तबारक व तआला ने ताकि पता चल जाए कि कोई भी हो जो हुजूर की शान में गुस्ताखी करे तो मुसलमान उससे हरगिज दोस्ती नहीं करेगा, ईमान वाला दोस्ती नहीं करेगा। यानी कोई कैसा ही तुम्हारे ज़ुम में मुअज़्ज़म, तुम्हारे वहम में, तुम्हारे गुमान में, तुम्हारे ख्याल में कोई कैसा ही मुअज़्ज़म हो, इज्जत वाला हो, अजमत वाला हो, या कैसा ही तुम्हें बितबा महबूब हो, यानी फितरी तौर पर तुम्हें महबूब हो, तुम्हें प्यारा हो, फितरतन यानी दिल उसकी तरफ मायल हो फितरी तौर पर, तो बित्तबा उसी को कहते हैं। आला हजरत फरमाते हैं या कैसा ही तुम्हें बित्तबा महबूब हो, फितरी तौर पर तुम्हें महबूब हो, ईमान है तो गुस्ताखी के बाद उससे मोहब्बत नहीं रख सकते। यानी अगर आपके दिल में ईमान है तो अब उस शख्स की गुस्ताखी के बाद अब आप उससे मोहब्बत नहीं रख सकते, अब उस मोहब्बत को बाकी नहीं रख सकते। तो ये सोचना चाहिए आजकल के हमारे मुसलमान भाइयों को कि अगर कोई गुस्ताखे रसूल है तो अब गुस्ताखी से पहले वो हमारा था अगरचे, लेकिन अब गुस्ताख हो गया तो अब मुसलमान उससे मोहब्बत नहीं कर सकता, दिली दोस्ती नहीं कर सकता, उसकी वकात नहीं मान सकते, वरना मुसलमान नहीं रहोगे। यानी अगर उसकी इज्जत कर ली, उसकी अजमत का डंका बजाया या उससे दोस्ती दिली दोस्ती रखी, उससे मोहब्बत रखी तो फरमाते हैं कि मुसलमान ना रहोगे। मौला सुबहानहु व तआला का इतना फरमाना ही मुसलमान के लिए बस था, इतना ही फरमान अल्लाह तबारक व तआला का ये जो फरमान है इतना ही बस था, काफी था। मगर देखो, वो तुम्हें अपनी रहमत की तरफ बुलाता, अपनी अजीम नेमतों का लालच दिलाता है कि अगर अल्लाह और रसूल की अजमत के आगे तुमने किसी का पास ना किया,
किसी का लिहाज ना किया, किसी का पास ना किया, किसी से अलाका ना रखा, कोई ताल्लुक ना रखा, तो तुम्हें क्या क्या फायदे हासिल होंगे। फायदे भी गिनवा दिए। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमा दिया कि जो अल्लाह और उसके रसूल की शान में गुस्ताखी करेगा तो वो चाहे तुम्हारा कितना भी करीबी हो, बाप हो, बेटा हो, करीबी रिश्तेदार हो, कुंबे वाला हो, तो ईमान वाला हरगिज उससे दोस्ती नहीं रखेगा, उससे मोहब्बत नहीं रखेगा। तो इतना ही बस था। लेकिन लेकिन अगर कोई इस पर अमल करे, यानी ईमान वाला हो और गुस्ताखी की वजह से वो अपने किसी करीबी रिश्तेदार से कतई ताल्लुक कर ले, हर तरह से ताल्लुक को छोड़ दे, तो उसके क्या फायदे हैं? अल्लाह तबारक व तआला ने उसको भी शुमार करा, उसको भी शुमार करा। तो वही आला हजरत फरमाते हैं कि अपनी अजीम नेमतों का लालच दिलाता है रब कि अगर अल्लाह रसूल की अजमत के आगे तुमने किसी का पास ना किया, किसी से अलाका ना रखा, तो तुम्हें क्या क्या फायदे हासिल होंगे। तो वो फायदे ये हैं। सबसे पहला फायदा ये है कि अल्लाह ताला तुम्हारे दिलों में ईमान नक्श कर देगा। उलाइका कतबा फी कुलूबिहिमुल ईमान। अगर ऐसा करोगे तो अल्लाह तबारक व ताला तुम्हारे दिलों में ईमान नक्श कर देगा, जिसमें इंशाअल्लाह हुस्ने खातिमा की बशारते जलीला है। यानी उसका खात्मा बिल खैर होगा। इसकी एक अजीम बशारत दी जा रही है, खुली हुई बशारत के ईमान पर खात्मे की यहाँ अजीम खुशखबरी दी जा रही है कि अगर कोई इस तरीके से करेगा, किसी गुस्ताख से अगरचे कितना ही करीबी रिश्तेदार हो, उससे कतई ताल्लुक कर दे, तो एक तरीके से यहाँ उसके खात्मा बिल खैर होने की अजीम बशारत है कि अल्लाह का लिखा नहीं मिटता। अल्लाह तबारक व तआला ने जो फरमा दिया, जो लिख दिया, अब वो मिटने वाला नहीं है। ला तब्दील लिकलिमातिल्लाह, अल्लाह का कलाम बदलता नहीं। ये एक बात हो गई। दूसरी चीज, दूसरा फायदा, अल्लाह ताला रूहुल कुद्दस से तुम्हारी मदद फरमाए। وَأَيَّدَهُمْ بِرُوحٍ مِّنْ اس آیتِ کریمہ میں آیا تو وہاں روح سے مراد میں نے بتا دیا کہ حضرت جبریل امین۔ تو اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں کہ دوسرا فائدہ یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی روح القدس سے تمہاری مدد فرمائے گا، یعنی حضرت جبریل امین علیہ السلام سے تمہاری مدد فرمائے گا۔ جبریل امین ہماری مدد کے لیے آ جائیں تو پھر شیطان ہمارا کیا بگاڑ سکتا ہے؟ तो उसके लिए क्या कैसा रहना है वो शुरू में कह फरमा दिया अल्लाह तबारक व तआला। ये दूसरा फायदा। तीसरा फायदा आला हज़रत फरमाते हैं कि तुम्हें हमेशगी की जन्नतों में ले जाएगा जिनके नीचे नहरे रवा दवा। हमेशगी की जन्नत, जन्नत का मतलब होता है बाग। जन्नत का मतलब आम तौर पे होता है हरा भरा बाग। तो ये तो दुनियावी बागात, ये गार्डन है, तो ये तो फना होने वाला है। वो जन्नत जो ईमान वालों के लिए सजाई गई है, वो हमेशगी वाली जन्नत। तो आला हज़रत फरमाते हैं तुम्हें हमेशगी की जन्नतों में ले जाएगा जिनके नीचे नहरें रवा हैं। ये तीसरा फायदा, यानी इसी आयत करीमा में ये सब जिक्र है, जो फायदे जिक्र है उसको आला हजरत गिनवा रहे हैं, शुमार फरमा रहे हैं। चौथा फायदा, तुम खुदा के गिरोह कहलाओगे, खुदा वाले हो जाओगे। अगर ऐसा करोगे तो तुम खुदा वाले हो जाओगे, खुदा के गिरोह कहलाओगे। पांचवा फायदा, मुंह मांगी मुरादे पाओगे, बल्कि उम्मीदों ख्यालों गुमान से करोड़ों दर्जे अफजू। यानी तुम ना, तुम्हारा ख्याल वहमो गुमान भी वहां तक नहीं गया होगा। तुम मुंह मांगी मुरादें, बल्कि तुम्हारी उम्मीद और ख्याल और गुमान से भी करोड़ों दर्जे बढ़कर तुम्हें मिलेगा, उससे ज्यादा मिलेगा। और छठा फायदा ये कि सबसे ज्यादा ये कि अल्लाह तुमसे राजी है। रदी अल्लाह अनहुम व रदू अन।
कुरान पाक में इरशाद हुआ। तो ये छठा फायदा, ये सबसे ज्यादा अहम फायदा क्या, ये है कि अल्लाह तुमसे राजी हो जाएगा। और सातवां फायदा ये कि फरमाता है मैं तुमसे राजी, तुम मुझसे राजी। अल्लाह तबारक व तआला फरमा रहा मैं तुझसे राजी, तू मुझसे राजी, मैं तुमसे राजी, तुम मुझसे राजी। बंदे के लिए इससे जायद, इससे बढ़कर और क्या नेमत होती कि उसका रब उससे राजी। मगर इंतहाए बंदा नवाजी ये कि फरमाया अल्लाह उनसे राजी, वो अल्लाह से राजी। ये बंदा नवाजी की इंतहा है, गुलामों पर मेहरबानी की इंतहा है बंदा नवाजी, यानी गुलामों पर मेहरबानी की ये तो इंतहा है कि अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि वो उनसे राजी, यानी अल्लाह उनसे राजी और वो अल्लाह से राजी। मुसलमानों खुदा लगती कहना, खुदा लगती कहना यानी सच सच कहना, दिल पे हाथ रख के सच्ची बात कहना। आला हज़रत फरमाते हैं मुसलमानों खुदा लगती कहना, अगर आदमी करोड़ जाने रखता हो और सब की सब उन अजीम दौलतों पर निसार कर दे तो वल्लाह वल्लाह के मुफ्त पाए फिर ज़ैदो अम्र से अलाका ताजीमो मोहब्बत यक लख्त पता कर देना कितनी बड़ी बात। क्या मतलब, आला हज़रत फरमा रहे हैं कि खुदा लगती कहना मुसलमानों, सच्ची बात कहना कि अगर आदमी करोड़ जाने रखता हो और सब की सब उन अजीम दौलतों पर निसार कर दे, फिदा कर दे, लुटा दे इन अजीम दौलतों पर, सब कुछ फिदा कर दे। वो हुजूर ताजुल शरिया फरमाते हैं नबी से जो हो बेगाना, उन्हें दिल से जुदा कर दें, पिदर मादर बिरादर मालो जां उन पर फिदा कर दें। तो यही है जो तमीद ईमान में आला हजरत ने फरमाया, उसी की तर्जमानी हुजूर ताजुल शरिया फरमा रहे कि अगर आदमी करोड़ों जाने रखता हो और सब की सब इन अजीम दौलतों पर निसार कर दे, निछावर कर दे, फिदा कर दे तो वल्लाह अल्लाह की कसम के मुफ्त पाए। यानी क्या मतलब मुफ्त पाए, यानी मुफ्त में ये चीजें मिल गई, ये दौलतें मुफ्त में हाथ आ गई, मुफ्त पाई। फिर ज़ैदो अम्र से अलाका ताजीमो मोहब्बत यक लख्त पता कर देना कितनी बड़ी बात है। क्या मतलब, यानी यहाँ आला हजरत फरमा रहे हैं कि गुस्ताख जो है ज़ैदो अम्र, यानी जो भी गुस्ताख हो, यहाँ पर एक इसी एग्जाम्पल के तौर पे ज़ैद और अम्र कह दिया गया, वरना जो भी गुस्ताखे साहब, गुस्ताखे नबी हो, अल्लाह की शान में गुस्ताखी करने वाला, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी करने वाला, तो अब उससे ताल्लुक ताज़ीम, उसकी ताज़ीम करना, उससे मोहब्बत करना, इस चीज को यक लख्त कता कर देना, यानी मोहब्बत और ताज़ीम का रिश्ता मुकम्मल तौर पे ख़त्म कर देना कितनी बड़ी बात है। कितनी बड़ी बात है, यानी ज़्यादा बड़ी बात नहीं है, कितनी बड़ी बात है, यानी इतनी अजीम अजीम दौलतें उनके बदले में मिल रही हैं, तो ये दुनियावी जो रिश्ता है इसको ख़त्म कर देना उस आखिरत की जन्नत को हासिल करने के लिए, अल्लाह की रज़ा को हासिल करने के लिए, वो सात फ़ायदे जो इस आयत करीमा में शुमार कराए गए, वो सात फ़ायदे हासिल करने के लिए अगर इनसे जो कि गुस्ताखे रब हो, अल्लाह की शान में गुस्ताखी करने वाला हो, हुजूर की शान में गुस्ताखी करने वाला हो, अगर इन लोगों से तुमने कतई ताल्लुक़ कर लिया, उन फ़ायदे को जो उखरवी फ़ायदे हैं, हमेशा रहने वाले फ़ायदे हैं, उन फ़वायद को हासिल करने के लिए अगर तुमने इनसे बिल्कुल मुकम्मल तौर पे कतई ताल्लुक़ कर लिया, तो कौन सी बड़ी बात है। ये आला हज़रत फरमा रहे, वही फरमा रहे हैं कि कितनी बड़ी बात है, यानी ज़्यादा बड़ी बात नहीं है, ये तो छोटी सी बात हुई उसके मुकाबले में, कितनी बड़ी बात है जिस पर अल्लाह ताला इन बेबहा नेमतों का वादा फरमा रहा है। यानी अगर तुम उनसे कतई ताल्लुक कर लो तो फिर इस पर तो अल्लाह तबारक व ताला इन बेबहा नेमतों का वादा फरमा रहा है, इंतहाई कीमती अनमोल नेमतों का,
बेबहा, बेशकीमत, अनमोल, कीमती, बहुत ज़्यादा उन नेमतों का वादा फरमा रहा है और उसका वादा यकीनन सच्चा है। ये हर ईमान वाले का यकीन होता है, इस चीज़ पर ईमान होता है हर मोमिन का कि अल्लाह का वादा यकीनन हक है, सच्चा है। कुरान करीम की आदत करीमा है कि जो हुक्म फरमाता है, जैसा कि उसके मानने वालों को अपनी नेमतों की बशारत देता है, ना मानने वालों पर अपने अजाबों का ताज़ियाना भी रखता है। ये आला हज़रत फरमा रहे हैं कि कुरान करीम की ये आदत करीमा है कि फवायद कि अगर तुम ऐसा अमल करो, इस तरह से करो तो ये फ़ायदे हैं, और अगर ना करो तो फिर क्या क्या वईदे हैं, वो भी कुरान का यही कुरान करीम की ये आदत करीमा है कि फिर वईदे भी जिक्र की जाती हैं कि अगर तुम इसके खिलाफ करोगे तो क्या क्या वईदे। तो वही आला हज़रत फरमा रहे हैं कि कुरान करीम की आदत करीमा है कि जो हुक्म फरमाता है, जैसा कि उसके मानने वालों को अपनी नेमतों की बशारत देता है, ना मानने वालों पर अपने अजाबों का ताज़ियाना भी रखता है। ताज़ियाना, अजाबों का ताज़ियाना का मतलब होता है अजाब की धमकी, अजाब की वईद वगैरह, ये चीज़ें। तो अजाबों का ताज़ियाने भी रखता है कि जो पस्त हिम्मत नेमतों की लालच में ना आए, सजाओं के डर से राह पाएं। ये किस लिए इस तरह हुक्म होता है, इस तरह इरशाद क्यों होता है कि जो पस्त हिम्मत हो, जो पस्त हिम्मत हो, क्या मतलब, यानी कम हिम्मत वाले हों, इतनी हिम्मत ना रखते हों कि किसी से जो है वो कते ताल्लुक कर लें इन फवायद को सुनकर। तो इसलिए उन कम हिम्मत, पस्त हिम्मत, जो पस्त हिम्मत जो कि नेमतों की लालच में ना आए, यानी नेमतों को सुनकर, उन फवायद को सुनकर उसकी लालच में ना आए, कोई उन पर असर ना हो, तो फिर सजाओं के डर से वो लोग राह पाएं। यानी फिर हो सकता है कि वईद सुन ले तो उस वजह से, डर से, अल्लाह के डर से, अल्लाह के खौफ से वो ये चीज़ें ना करे, कते ताल्लुक कर ले। तो आला हज़रत फरमाते हैं सजाओं के डर से राह पाएं, यानी हिदायत पाएं, रास्ता पालें, सही राह पर चलें, और वो अजाब भी सुन लीजिए। सात फवायद तो जिक्र हो गए, अब वो अजाब कैसा है, अगर कोई ऐसा ना करे, इसके खिलाफ करे, तो वो अजाब, अजाब की वईद क्या है? तो आला हज़रत फरमाते हैं वो अजाब भी सुन लीजिए। तुम्हारा रब अज़्ज़ा वजल फरमाता है या युहल्लदीना आमनु ला तत्तखिदू आबाअकुम व इख्वानकुम औलिया इनिस्तहब्बुल कुफ्र अलल ईमान व मन यतवल्लहुम मिनकुम फौलाइका हुमुज़्ज़ालिमून। इसका तर्जमा है कि ऐ ईमान वालो, अपने बाप, अपने भाइयों को दोस्त ना बनाओ अगर वो ईमान पर कुफ्र पसंद करें। अगर ईमान पर वो कुफ्र पसंद करें तो अपने बाप, अपने भाइयों को दोस्त ना बनाओ, और तुम में जो कोई उनसे रफाकत पसंद करे वही लोग सितमगार हैं, यानी जालिम हैं, वही लोग जालिम हैं, सितमगार हैं। सूरह तौबा की आयत है। और फरमाता है कि या युहल्लज़ीना आमनु ला तत्तखिज़ू अदुव्वी व अदुव्वकुम औलिया, जिसका तर्जमा है कि ऐ ईमान वालो, मेरे और अपने दुश्मनों को दोस्त ना बनाओ, मेरे और अपने दुश्मनों को दोस्त ना बनाओ। यानी जो मेरा दुश्मन, अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमा रहा है, जो मेरा दुश्मन वो तुम्हारा भी दुश्मन, तो मेरे और तुम्हारे दुश्मनों को दोस्त ना बनाओ। आला हज़रत फरमा रहे हैं कि अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमा रहा है। और फरमाता है कि तुसिरूना इलैहिम बिल मवद्दति व अना अअलमु बिमा अख्फैतुम व मा अअलंतुम व मन यफअलु मिनकुम फकद दल्ल सवा सबील। तर्जमा इसका ये है कि तुम छुप कर उनसे दोस्ती करते हो, और मैं खूब जानता हूँ जो तुम छुपाते और जो जाहिर करते हो, यानी छुप छुप के दोस्ती करते हो, और अल्लाह तबारक व ताला तो बेहतर जानने वाला है जो तुम छुपाते हो और जो तुम जाहिर करते हो, और तुम में जो ऐसा करेगा बेशक वो ज़रूर सीधी राह से बहका। मजीद फरमाता है
لن تنفعكم ارحامكم ولا اولادكم يوم القيامه يفصل بينكم والله بما تعملون بصير। तुम्हारे रिश्ते और तुम्हारे बच्चे तुम्हें कुछ नफा ना देंगे। कयामत के दिन तुम में और तुम्हारे प्यारों में जुदाई डाल देगा कि तुम में एक दूसरे के कुछ काम ना आ सकेगा और अल्लाह तुम्हारे आमाल देख रहा है। कयामत के दिन ये लोग काम नहीं आने वाले, ये रिश्तेदारी काम नहीं आने वाली है, चाहे बाप हो भाई हो, कयामत के दिन ये रिश्तेदारी काम नहीं आई। मजीद फरमाते आला हजरत के, और फरमाता है وَمَنْ يَتَوَلَّهُمْ مِنْكُمْ فَإِنَّهُ مِنْهُمْ إِنَّ اللَّهَ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الظَّالِمِينَ, जिसका तर्जमा है कि तुम में जो उनसे दोस्ती करेगा तो बेशक वो उन्हीं में से है, तुम में जो उनसे दोस्ती करेगा तो बेशक वो उन्हीं में से है, बेशक अल्लाह हिदायत नहीं करता जालिमों को। ये चंद आयत करीमा आला हजरत ने जिक्र फरमाई, जिसे मैंने तिलावत किया और इसका तर्जमा भी मैंने जिक्र कर दिया। अब आला हजरत फरमाते हैं कि पहली जो दो आयतें हैं, फरमाते हैं पहली दो आयतों में तो उनसे दोस्ती करने वालों को जालिमों गुमराह ही फरमाया था। पहली जो दो आयतें थी तो उन दो आयतों में अल्लाह तबारक व तआला ने उनसे दोस्ती करने वालों को जालिम फरमाया और गुमराह फरमाया। फ़ौलाइका हुमुल ज़ालिमून, वो जालिम है, सितमगार है, और जो है वो फ़क़द ज़ल्ला सवा अस्सबील, गुमराह हो गए। तो आला हज़रत फरमाते हैं कि पहली दो आयतों में तो उनसे दोस्ती करने वालों को जालिमों गुमराह ही फरमाया था, इस आयत करीमा ने बिल्कुल तस्फिया फरमा दिया, यानी आयत करीमा ने बिल्कुल वाजे तौर पर यह फैसला सुना दिया, ये तस्फिया फरमा दिया, ये फैसला कर दिया कि जो उनसे दोस्ती रखे वो भी उनमें से है। जो ये आखिरी में जो आयत करीमा तिलावत की गई तो इसमें तो बिल्कुल फैसला कर दिया अल्लाह तबारक व तआला ने, फैसला फरमा दिया, तस्फिया कर दिया गया, बिल्कुल साफ वाजे तौर पर फरमा दिया क्या कि जो उनसे दोस्ती रखे वो उनमें से है, उन्हीं की तरह काफिर है, उनके साथ एक रस्सी में बांधा जाएगा। और वो कोड़ा भी याद रखिए कि उनसे मेल रखते हो, उनसे ताल्लुक रखते हो, उनसे मुलाकातें करते हो, मेल जोल रखते हो, और मैं तुम्हारे छुपे और जाहिर सबको जानता हूँ, किससे किससे तुम मुलाकात करते हो, किससे किससे दोस्ती रखते हो, किससे किससे मिलते हो, अल्लाह तबारक व तआला सब जानने वाला है। तो आला फरमाते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला जो फरमा रहा है कि उनसे मेल रखते हो और मैं तुम्हारे छुपे और जाहिर सबको जानता हूँ, अब वो रस्सी क्या है, वो रस्सी भी सुन लीजिए। वो रस्सी जिसमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की शान अक़दस में गुस्ताखी करने वाले बांधे जाएंगे, वलअयाज़ु बिल्लाहि तआला, वो कौन सी रस्सी है, कैसी रस्सी है कि जिसमें गुस्ताख रसूल बांधे जाएंगे, गुस्ताखान रसूल, जो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की शान अक़दस में गुस्ताखी करने वाले हैं तो वो बांधे जाएंगे, वो कौन सी रस्सी है, इंशाअल्लाह वो आगे बयान होगी। नारे तकबीर, नारे रिसालत, उलमाए अहले सुन्नत, मसलक आला हजरत, खलीफ हुजूर तारीख, तो वो रस्सी जिसका जिक्र आगे आएगा इंशाअल्लाह अगली दीनी नशिस्त में, वो रस्सी कौन सी है जिसमें तमाम लोग जकड़े जाएंगे और बांधे जाएंगे। लेकिन आज जो ज़िक्र हुआ जिसका ख़ुलासा ये है कि अल्लाह तबारक व तआला ने साफ सरीह वाज़ह तौर पर फरमा दिया कि जो ईमान वाला होगा तो वो हरगिज़ अल्लाह और उसके रसूल की शान में गुस्ताखी करने वाले को अपना दोस्त नहीं बनाएगा,
दोस्त नहीं रखेगा चाहे वो कितना ही करीबी क्यों ना हो, कैसा ही करीबी ताल्लुक रखने वाला हो, कितना ही ज़्यादा महबूब हो, हरगिज़ वो उससे मोहब्बत नहीं रखेगा। क्यों? इसलिए कि जब वो गुस्ताख हो गया अल्लाह या अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की शान में उसने गुस्ताखी की, तो अब इस गुस्ताखी की वजह से वो काफिर हो गया, ईमान लाने के बाद मुर्तद हो गया। अब वो काफिर और मुर्तद हो गया तो वो मुनाफिकीन की तरह हो गया। अब इस ज़माने में जो मुर्तद हैं, जिन लोगों ने अल्लाह तबारक व ताला की शान में गुस्ताखी की या हुजूर की शान में गुस्ताखी की, तो उनमें जो मशहूर मशहूर जैसे कि रवाफिज़ हैं, राफिज़ी जो रवाफिज़ हैं, तो ये रवाफिज़ ये एक गिरोह है। दूसरे गिरोह जिन्हें वहाबी कहा जाता है कि हुजूर की शान में गुस्ताखी की उन लोगों ने, तो वो भी मुनाफिक, वो ये दूसरा गिरोह है, और उनकी भी बहुत सारी किस्में हैं, सब उसमें आ जाएंगे, देवबंदी, चकड़ालवी और जो कुछ। अब जो इनसे दोस्ती रखे तो वो भी इन्हीं में से है, ये अल्लाह तबारक व तआला ने फरमा दिया कि जो उनसे दोस्ती रखे, मेल रखे, मेल जोल रखे, तो वो भी इन्हीं में से है। तो इसी का मफहूम जो हमारे उलमाए अहले सुन्नत बयान करते हैं वो ये कि ऐसे ही लोगों को सुलह कुल्ली कहा जाता है, ऐसे ही लोगों को सुलह कुल्ली कहा जाता है, यानी जो ईमान वाला अपने आप को कहता हो लेकिन जो अल्लाह और उसके रसूल का गुस्ताख हो उनसे भी दोस्ती रखे। तो अगर वो एतकादन ऐसा करे, यानी उन्हें सच माने, हक माने और दिली मोहब्बत रखे, दिली दोस्ती रखेगा, तो वो भी उन्हीं में से हो जाएगा, यानी काफिर हो जाएगा। और अगर एतकाद नहीं है लेकिन फिर भी ज़ाहरी तौर पर उनसे मेल जोल रखता है, तब भी वो सुलह कुल्ली एतकादी अगरचे ना हो लेकिन सुलह कुल्ली अमली तो ज़रूर है, यानी इसकी वजह से वो भी गुमराही के ही दिहाने पर है, यूँ समझ लीजिए कि कहीं शैतान बहका ना दे और उसी तरफ ले ना जाए। तो इसलिए हमें चाहिए कि हम हर तरीके से सुलह कुल्लियत का दरवाज़ा अपनी तरफ से बंद कर दें, इन तमाम लोगों से क़त ताल्लुक़ कर दें, किसी तरीके का ताल्लुक़ ना रखें कि ज़र्रा बराबर भी कुछ ताल्लुक़ के, चलो ऐसे ही हम उनको अपने से करीब करेंगे तभी तो वो हम उनको जो है वो सही बात सिखा सकते हैं, ये कर सकते हैं, वो कर सकते हैं। नहीं, शैतान इसी तरीके से बहकाता है, शैतान ये बुरी बातें आपके जहन में डाल के और बहकाता नहीं है, गुमराह नहीं करता है, बल्कि ख़ास तौर से शैतान जो है वो अच्छी बातों का बहाना आपके जहन में डाल कर और बहकाता है। यही इसी तरह की क्या भाई वो भी सही राह पे आ जाए हमारे साथ रहते रहते, और कुछ दिनों के बाद देखा जाता है कि वो सही राह पे क्या आता, इसको भी अपने साथ लेके चला गया। थोड़े दिन के बाद देखा जाता है कि इसका भी चेहरा उसकी तरह हो गया, पैजामा इतना ऊपर हो गया और कुर्ता लंबा हो गया और सीना खोल दिया और जो है वो मूछें गायब कर लिया। ये तमाम चीज़ें जो भी अलामत हैं उनकी, अल्लाह तबारक व तआला हम तमाम लोगों को हर तरह की बदमजहबी, कुफ्र व शिर्क, इर्तिदाद से महफूज रखे, और इन तमाम मुनाफिकीन, वहाबी, देवबंदी, राफिजी, तमाम गुस्ताखाने रसूल से हमारी हिफाजत फरमाए। अल्लाह तबारक व ताला हम तमाम लोगों को मसलक हक, मसलक अहले सुन्नत, जिसे पहचान के लिए ज़माने में मसलक आला हज़रत कहते हैं, उसी मसलक पर मजबूती से कायम रखे और उसी पर हमें मौत नसीब फरमाए। वाखिरु दावा।